तो दोस्तों ये हो गया टीवीएस का स्टार सिटी प्लस 110 सीसी का। देखिए ये प्लग क्या लगा हुआ है, बॉस कंपनी का छोटा वाला स्प्लेंडर वाला प्लग लगा हुआ है, छोटा थ्रेड, ताकि इसमें लगेगा बड़ा थ्रेड। ठीक है ना, तेल भी ज्यादा पी रहा है, टाइमिंग में भी प्रॉब्लम है, तो टाइमिंग मिला ले। देखिए टाइपिक का ढक्कन मेरा हाथ में है अभी, टाइपिक सही से मिला ले। ये वाला टाइमिंग में प्रॉब्लम था टाइपिक में, ठीक है, तो टाइमिंग अच्छा से मिला ले। ये हो गया टाइमिंग मिला पूरा। प्लग देखिए दोस्तों पूरा काला हो गया, काला मतलब तेल ज्यादा पी रहा है। ठीक है ना, इसमें टाइमिंग का भी अल्टर था और प्लग भी गलत लगा है, तो हम लोग अभी लगाएंगे ये बड़ा वाला थ्रेड वाला प्लग। ठीक है ना, यही लगेगा इसमें अक्सर। तो स्टीयरिंग प्रॉब्लम भी जो भी था वो सॉल्व हो जाएगा। गाड़ी कभी कभी क्या बंद हो जाता था, अभी बंद कुछ भी नहीं होगा, अभी बिल्कुल टर्न चलेगा। तभी प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों प्रोडक्ट हम लोग फिट करके फिर बताते क्या हुआ। तो दोस्तों देखिए फंसा दे, आपको सामान डालने से हम लोग टाइट हो गया। चलो सही से फंसा, इधर मेरा आदमी गया फंसाने के लिए, वो फंसा रहा है। और हम देंगे इसमें थोड़ा सा हेड में मोबाइल का, इसमें टाइमिंग में अल्टर था, ताकि हेड में जैसा मोबाइल देंगे दोस्तों जो भी कंप्रेसर मतलब कंप्रेसर कमी था पूरा हो जाएगा। फिलहाल कचरा जो था फॉल्स स्विच मारेंगे निकल जाएगा अभी। ठीक है ना, तो मारते फॉल्स की। तो फॉल्स किक मारते दोस्त, इधर अंदर में काम हो रहा है, तो अगर इधर ही साइड में बैटरी लगा दे। इधर हाईवे में गाड़ी नहीं, बिल्कुल हाईवे अभी गाड़ी उड़ी कम चल रही है ना। तो दोस्तों प्लग हम लोग लगाते ही प्लग। ठीक है ना, ये बड़ा वाला थ्रेड को प्लग लगा देते और इसका स्टीयरिंग प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, माइलेज भी सही हो जाएगा 90%। तो प्लग हम लोग करते स्टार्ट इसको। देखिए प्लग इधर देखिए, ये अभी करना पड़ेगा टाइट। तो दोस्तों प्लग चेंज करते और लोकल ब्रांड था चैंपियन का प्लग हो गया। ठीक है ना, पहले ये बोला था छोटा वाला प्लग लगा हुआ था, अभी हम लोग लगे छोटा वाला को नीचे गिरा देते, काला हो गया, इसका मतलब तेल ज्यादा फिराई, छोटा वाला गिरा देते। और चैंपियन का पहले मेरा आदमी ने लाया था, उसी जैसा चैंपियन का नहीं, बिल्कुल चैंपियन का आ गया, इसको फिट कर लेते। तो दोस्तों इसमें मोबाइल का भी कमी था, तो मोबाइल भी डाल दे अभी, ठीक है ना, भारत मोबाइल डाल दे 330 रुपया डाल के। ठीक है ना, तो ये हो गया गाड़ी ओनर, इनका गाड़ी है। तो फटाफट से अभी मारते इसको स्टार्ट, कंप्लीट हो गया, मारते स्टार्ट। तो दोस्तों अभी साउंड बिल्कुल सही है, पहले जो साउंड था वो घट घट करता था। तो ये गाड़ी स्टार्ट भी हो गया, डिजिटल वाला। देखो मारते से अभी थोड़ा बहुत कर रहा है, हेड में हम मोबाइल दिया, टाइमिंग मिला दी सही से, का ये सब भी खुलना पड़ा हमको, सब सेट कर दे। तो दोस्तों बिल्कुल टर्न्स हो गया। और ये प्लग लगा हुआ था दोस्तों, ये एक्चुअली ये गाड़ी का नहीं है, गलत प्लग लगा हुआ था, तो जो लगने चाहिए वो लगा दे, हम चैंपियन का जेन्युइन। तो दोस्तों ये भारत मोबाइल भी डाल दे, बिल्कुल टर्न्स हो गया अभी भाई, गिरो मत। ये हो गया इंजन ऑयल, और ये हो गया मेरे हाथ में प्लग। देखिए ये होना चाहिए साफ है, ये हो गया काला, इसका मतलब इसका तेल ज्यादा पी रहा है, माइलेज में प्रॉब्लम आता था, टाइमिंग में प्रॉब्लम था, वो बिल्कुल सही हो गया। तो दोस्तों चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों फिर मिलते हैं नया वीडियो का साथ।